तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज हम अपने अंदर के केबिन के बारे में बताएंगे आपको और दिखाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे अंदर के केबिन में क्या क्या सिस्टम है, वो आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए गाइस, इस सब बटन को आपके बारे में बता रहे हैं। जो कि ये बटन है आपका रिवर्स का, और ये हो गया न्यूट्रल का, ये हो गया ड्राइव मोड का। बाकी ये इको मोड है। और ये मैनुअल में, इसको बटन ऑन करते हैं तो मैनुअल में गियर लगता है। जैसे ऊपर ये दाबेंगे तो ऊपर गियर जाएगा, इसको डाउन करेंगे तो गियर डाउन जाएगा। ये बाकी चढ़ान वढ़ान के लिए है, कुछ वो डाल देंगे। ये हो गया अपना एक्सेल लॉक का हो गया, जो कटिंग होता है उसका लॉक पिन है। और बाकी जो ये दिख रहा है आपको, ये सस्पेंसर का है। जो कि यहाँ से नीचे सब फंक्शन कैसे काम करेगा, जब तक ये पंजा नहीं दबाएंगे। ये पंजा दबा देंगे, इसमें लाइट जलेगा। उसके बाद ये सब जितने लाइन में है ये सब काम करता है। जैसे पंजा दबा देंगे तो ये सस्पेंसर ऑफ होगा, जैसे क्रेन अपना हाइट होगा। और ये डालेंगे, इससे अपना सस्पेंशन डाउन होगा, जिससे क्रेन डाउन में आएगा। तो ये सस्पेंशन अप डाउन का हो गया। बाकी ये एक्सल कटिंग का हो गया, ये मार्चिंग करने के लिए है। बाकी ये कटिंग के लिए है। बाकी ये सब एक साइड कटेगा। ये हर तरह का कटिंग का दिया हुआ है। और ये हो गया अपना ऑटो लेबल, ये हो गया सस्पेंशन लॉक और अनलॉक। बाकी सब देख सकते हैं। इधर लाइट का हो गया, यूरिया रिफ्रेश का हो गया, एसी का हो गया, कम टेम्परेचर सेटअप का हो गया, हीटर का हो गया, ये एसी का कूलिंग है, एसी ऑन करने के लिए है। बाकी ये एयर कंडीशन का है सब। बाकी ये हमारा जेक लाइट है और हुटर लाइट है, पार्किंग लाइट है। दोस्तों, इतना ही काफ़ी है।